હવે સુરતના કાપડના વેપારીઓની વાત કરીએ કેમ કે સૌથી વધારે એક્સપેરિમેન્ટમાંથી આ સુરતના કાપડના વેપારીઓ પસાર થઈ રહ્યા છે ઉપરથી અમેરિકાનો ટેરિફ આવ્યો જે પચાસ ટકા ટેરિફને લઈને ચિંતાનું મોજું કાપડના વેપારીઓમાં છે આ ટેરિફના કારણે કાપડ ઉદ્યોગને કરોડો રૂપિયાનું નુકસાન થવાની શક્યતા છે નાના કામદારો વેપારીઓ પર તેની ગંભીર અસર જોવા મળશે સતત મંદીના કારણે પહેલેથી જ મુશ્કેલીમાં છે આ ઉદ્યોગ અને ઉપરથી ટેરિફ જે વધારે નુકસાનકારક સાબિત થઈ શકે उद्योग संगठनों नु कि प्रधान मोदी अमेरिका राष्ट्रपति पचास टका जैसे पूरा वर्ल्ड है एक सौ कंट्रीज है अगर थोड़ा बहुत फर्क पड़ेगा यूएस के व्यापार में लेकिन मोदी जी है हमारे प्रधानमंत्री वो कोशिश करेंगे कि दूसरे कंट्रीज में भी हमारा व्यापार बढ़े इससे जो नुकसान जो यूएस से डायरेक्ट एक्सपोर्ट हो रहा था वो हमारा नुकसान हमको होने नहीं देंगे ऐसी हमारी विश्वास है मोदी जी पे मोदी जी कोई नए ना, नई पॉलिसी लाएंगे जिससे व्यापारियों का फायदा होगा तो काफी दिक्कत पड़ेगी एक बार का व्यापार है जो हमारा एक्सपोर्ट है उसको थोड़ा सा डेमेज होगा कारण कि बाहर के जो भी व्यापारी है अमेरिका के यूएस के वो इतना सरवाइव नहीं कर पाएंगे इतना टैक्स तो उससे होगा क्या चाइना वियतनाम बांग्लादेश इनका कपड़ा बिकेगा हमारा कपड़ा तो बिकेगा लेकिन बहुत कम हो जाएगा हमें कोशिश करनी पड़ेगी कि अन्य कंट्रीज है जैसे यूरोपियन कंट्रीज है अपना गल्फ कंट्रीज है साउथ अफ्रीका है और एशियन कंट्रीज है उधर हमें व्यापार बढ़ाना पड़ेगा जिस तरह भी हमने यूके के साथ फ्री ट्रेड एग्रीमेंट किया उसी तरह हमें अन्य कंट्री के साथ फ्री ट्रेड एग्रीमेंट करने पड़ेगा ताकि हमारा व्यापार बढ़े